हेलो फ्रेंड्स, मायसेल्फ रसिका पगारिया फ्रॉम अरहम कॉलेज। इन लास्ट लेक्चर वी कंप्लीटेड द पॉइंट दैट इज द हिस्टोरिकल मटेरियलिज्म, राइट। पहले अपन ने ये मटेरियलिज्म, डायलेक्टिकल मटेरियलिज्म देखा, उसके बाद अपन ने देखा हिस्टोरिकल मटेरियलिज्म। सी एन एक्सरसाइज टू अंडरस्टैंड हिस्टोरिकल सोशल डेवलपमेंट बाय एम्प्लॉइंग द टूल ऑफ डायलेक्टिकल मटेरियलिज्म इज नोन एज हिस्टोरिकल materialism in Marxism terminology, right? According to historical materialism, the impact of geographical environment is not of a seminal nature because social changes appear at much faster pace than the changes and development of geographical phenomena. Citing from European history, Marx pointed out that during the last 3000 years, three different social system appear: the primitive communal theory system, the slave system and the feudal system. But क्या है, ये तीनों change तो हुए, system change हुआ, but geographical reality क्या है, when the geographical environment remain unchanged, right? System change हुआ but geographical conditions remain unchanged. See, moreover, historical materialism holds that every growth in population, which is also a material reality of society, does not determine the nature of social system, right? अब population तो हर जगह बढ़ी रहा है, but population बढ़ रहा है तो इसका मतलब ये है कि आपका social development वगैरह हो रहा है? नहीं, population development does not give answer to the changes in social system. In other words में क्या है? An increasing population fails to explain that why a primitive communal system got transferred into slave system and why the slave system was replaced by a federal system. See, example diya hai unhone, India's population is more than 5 times the population of the USA, but that doesn't make Indian social system higher than the USA. Sahi baat hai na? Now, if geography and population growth are not the determining force of social transformation, then which is the determined force? See, determining force क्या है? यहाँ पे mode of production of material value are the real force that bring about the changes in social system. In order to live and improve living conditions, people produce things of material value. The instruments of production that are put to use in producing things of material value require for their operation labor skill. And all this factor may be jointly defined as a productive force of society. See, thus production is not an active activity that can create production. क्या है, अकेला ही activity है क्या, और ये अकेला individually करता है क्या? नहीं, it is a task that can be accomplished by cooperation of men, and that is why social production takes place, right? अगर आपको मटेरियल प्रोड्यूस करना है तो क्या है, बहुत से लोग साथ में आते हैं, दे शेयर सम म्यूचुअल रिलेशन एंड दे ट्राई टू हेल्प ईच अदर विदाउट एक्सप्लॉइटिंग ईच अदर, तब जाके कुछ प्रोडक्शन होता है ना। अगर आप कॉपरेट करोगे हर चीज़ में, इफ़ यू हैव म्यूचुअल एक्टिविटीज, इफ़ यू हैव म्यूचुअली एक्सचेंज योर थिंग्स आइडियाज, देन ओनली यू कैन प्रोड्यूस समथिंग। हिस्टोरिकल मटेरियलिज्म सजेस्ट दैट एन इम्पॉर्टेंट फीचर ऑफ प्रोडक्शन इज दैट इट कीप्स चेंजिंग। सी, प्रोडक्शन कीप्स चेंजिंग, हर स्टेज पे कुछ ना कुछ तो डेवलपमेंट रहता है, और हर स्टेज पे देर इज अ डिफरेंट मोड ऑफ प्रोडक्शन। कॉन्सिक्वेंटली, विद द चेंज ऑफ मोड ऑफ प्रोडक्शन, सोशल सिस्टम, पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन, स्पिरिचुअल लाइफ एंड द व्यू ऑफ पीपल ऑल्सो चेंज। देयरफॉर द नेचर ऑफ द सोशल सिस्टम इज डिटर्मिंड बाय इट्स मोड ऑफ प्रोडक्शन। द रियल हिस्ट्री इज द story of the development of production of the producer of the material values of the laborer who have always been the major force in producing material value. Furthermore, every change in the mode of production brings about change in men relation of production and their economic relation. See, though yahan pe relation of production depends on development of productive force, right? Abhi labor acche rahe, well trained rahe to kya hai, प्रोडक्टिविटी आपको अच्छी मिलेगी। सो नहीं तो क्या होगा, अगर मिसमैच रहा रियल प्रोडक्शन में एंड द पेस ऑफ ग्रोथ ऑफ प्रोडक्शन में,
तो क्या हुआ, इट वुड लीड टू अ डिस्ट्रक्शन और क्राइसिस ऑफ प्रोडक्शन, लाइक रिजल्ट भी अच्छा नहीं मिलेगा. इन ऑर्डर टू प्रूव द पॉइंट, मार्केट इज द एग्जाम्पल ऑफ कैपिटलिस्ट मोड ऑफ प्रोडक्शन इन विच प्राइवेट ओनरशिप ऑफ मीन्स ऑफ प्रोडक्शन इज इन कॉन्फ्लिक्ट विद द प्रोडक्टिव फोर्स. तो ये सारा अपन ने लास्ट लेक्चर. नाउ विल स्टडी द मीनिंग ऑफ हिस्टोरिकल मटेरियलिज्म. अभी हिस्ट्री ऑफ मटेरियलिज्म क्या हो सकता है, मार्क्सिस्ट जनरल आइडिया अबाउट सोसाइटी आर नोन एज हिज थ्योरी ऑफ हिस्टोरिकल मटेरियलिज्म. सी जनरली क्या है, मार्क्सिस्ट जनरल आइडिया अबाउट सोसाइटी आर नोन एज द थ्योरी ऑफ हिस्टोरिकल मटेरियलिज्म. मटेरियलिज्म इज द बेसिक ऑफ ए सोशियोलॉजिकल थॉट बिकॉज फॉर मार्क्स मटेरियल कंडीशंस और इकोनॉमिक फैक्टर्स अफेक्ट द स्ट्रक्चर एंड डेवलपमेंट ऑफ सोसाइटी. सी मटेरियलिज्म क्या है, इज द बेसिक ऑफ इज सोशियोलॉजिकल थॉट. क्यों, क्योंकि फॉर मार्क्स क्या है, मटेरियल कंडीशंस और इकोनॉमिक फैक्टर अफेक्ट द स्ट्रक्चर एंड डेवलपमेंट ऑफ सोसाइटी. हिज थ्योरी इज दैट मटेरियल कंडीशंस एसेंशियली कंप्राइज टेक्नोलॉजी मीन्स ऑफ प्रोडक्शन एंड ह्यूमन सोसाइटी इज फॉर्म्ड बाय द फोर्स एंड रिलेशन ऑफ प्रोडक्शन. सी उसकी जो थ्योरी है, इसके अंदर मटेरियल कंडीशंस क्या है, ज़रूरी है, उसके साथ साथ टेक्नोलॉजी भी ज़रूरी है. अगर मटेरियल कंडीशन अच्छी रही, टेक्नोलॉजी अच्छी रही, तो क्या है, मीन्स ऑफ प्रोडक्शन भी अच्छा रहेगा और ह्यूमन सोसाइटी भी अच्छे से काम करेगी एंड इट वुड रिजल्ट इन टू अ गुड प्रोडक्शन. इट इज़ हिस्टोरिकल बिकॉज मार्क्स हैज ट्रेस्ड द इवोल्यूशन ऑफ ह्यूमन सोसाइटी फ्रॉम वन स्टेज टू अनदर. सी इट इज़ हिस्टोरिकल बिकॉज क्यों है, मार्क्स हैज ट्रेस्ड द इवोल्यूशन ऑफ ह्यूमन सोसाइटी फ्रॉम वन स्टेज टू अनदर. इट इज़ कॉल्ड मार्क्सिज्म बिकॉज मटेरियलिस्टिक बिकॉज मार्क्स हैज इंटरप्रेटेड द इवोल्यूशन ऑफ सोसाइटीज इन टर्म्स ऑफ देयर मटेरियल और इकोनॉमिक बेसिस. सी इट इज़ हिस्टोरिकल बिकॉज, हिस्टोरिकल क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि मार्क्स ने ट्रेस किया था इवोल्यूशन ऑफ ह्यूमन सोसाइटी फ्रॉम वन स्टेज टू अनदर. इट इज़ कॉल्ड मटेरियलिस्टिक बिकॉज मार्क्स हैज इंटरप्रेटेड द इवोल्यूशन ऑफ सोसाइटी इन टर्म्स ऑफ देयर मटेरियल और इकोनॉमिक बेसिस. मटेरियलिज्म सिंपली मीन्स दैट इट इज़ अ मैटर और मटेरियल रियलिटी विच इज़ द बेसिस फॉर एनी चेंज, बेसिक फॉर एनी चेंज. सी मटेरियलिज्म क्या है, सिंपली मीन्स ये एक मैटर है या फिर मटेरियल रियलिटी है एंड इट इज़ द बेसिस फॉर एनी चेंज. द अर्लियर व्यू दैट ऑफ हेगल वॉज दैट आइडिया वेर द कॉजेज ऑफ चेंज. सी पहले हेगल के व्यूज क्या थे, ये जो आइडियाज थे इट वॉज द रीज़न फॉर द चेंज, मतलब आइडियाज वेर द रीज़न फॉर चेंज. यर मार्क्स अपोज दिस व्यू एंड इंस्टेड आर्ग्यू दैट ideas were a result of objective reality, that is material and not vice versa. See, Marx ne kya kiya, Marx opposed this view, right, aur argue kiya ye jo idea hai a result of objective reality is a matter and not vice versa. In his effort to understand society in its entity, he has not confined himself to examining the structure of ह्यूमन सोसाइटी एट अ गिवन पॉइंट ऑफ टाइम. सी उसके जो एफर्ट्स है टू अंडरस्टैंड सोसाइटी इन इट्स एंटिटी, इट हैज़ नॉट कन्फर्म्ड हिमसेल्फ टू एग्जामिन द स्ट्रक्चर ऑफ ह्यूमन सोसाइटी एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम. ही हैज़ एक्सप्लेन द सोसाइटीज इन टर्म्स ऑफ द फ्यूचर ऑफ ह्यूमन काइंड. सी उसने क्या किया, उसने सोसाइटी एक्सप्लेन किया इन टर्म्स ऑफ अ फ्यूचर ऑफ ह्यूमन काइंड. फॉर हिम इट इज़ नॉट इनफ टू डिस्क्राइब द वर्ल्ड. सी उसके लिए एक वर्ल्ड डिस्क्राइब करना इट इज़ नॉट इट ईजी, इट हैज़ अ प्लान फॉर चेंजिंग इट. सी उसके पास प्लान है चेंज करने के लिए. दस दिस आइडियोलॉजिकल थिंकिंग लार्जली कंसर्न द मैकेनिज्म ऑफ चेंज. टू अंडरस्टैंड सोशल चेंज ही हैज़ डिराइव्ड इट्स फ्रेजेस फ्रॉम द फिलोसॉफिकल आइडियाज ऑफ हेगल द जर्मन फिलोसॉफी. सी ये क्या है, सोशियोलॉजिकल थिंकिंग लार्जली कंसर्न द मैकेनिज्म ऑफ चेंज. इसको समझने के लिए, ये सोशल चेंज को समझने के लिए उसने हेगल्स के आइडिया को ध्यान में रखा. हेगल कौन था, हेगल वॉज वन ऑफ द जर्मन फिलोसोफर.
Now, to turn back to Marx's theory of historical materialism, you need to look at it as a Marx's general theory of society, which deals extensively with the contradiction found in the capitalist society of his times. See, to turn back to Marx's theory, right? अगर आपको मार्क्स थ्योरी की ओर देखना है ऑफ हिस्टोरिकल मटेरियलिज्म, आपको मार्क्स की जनरल थ्योरी ऑफ सोसाइटी उसके बारे में थोड़ा सा सोचना पड़ेगा, विच डील्स एक्सटेंसिवली विद द कॉन्ट्रडिक्शन फाउंड इन द कैपिटलिस्ट सोसाइटी ऑफ हिस टाइम. सी, अकॉर्डिंग टू फ्रेडरिच हैंगल, द थ्योरी ऑफ हिस्टोरिकल मटेरियलिज्म वॉज डिस्कवर्ड बाय कार्ल मार्क्स. सी, अकॉर्डिंग टू फ्रेडरिच हैंगल, उसके अकॉर्डिंग क्या है, ये जो थ्योरी ऑफ मटेरियलिज्म है, इट वॉज डेवलप्ड बाय अ कार्ल मार्क्स, बट मार्क्स थॉट इट वॉज फ्रेडरिच हैंगल्स हु हैड कंसीव्ड हिस्टोरिकल मटेरियलिज्म द मटेरियलिस्टिक फॉर्मूला ऑफ हिस्ट्री इंडिपेंडेंटली. सी, अब ये दोनों में कॉन्ट्रडिक्शन कैसे है. अब ये फ्रेडरिच क्या बोलता है कि कार्ल मार्क्स ने डिस्कवर किया है मटेरियलिज्म, बट मार्क्स क्या बोलता है, इट वॉज अ फ्रेडरिच जिसने पहले हिस्टोरिकल मटेरियल के बारे में लिखा और उसने इस पर पूरा इंडिपेंडेंटली काम किया. वी शैल सी दैट बोथ ऑफ देम यूज दिस थ्योरी टू कोट मार्क्स एज अ गाइडिंग थ्रेड ऑफ ऑल देयर वर्क. सी, तो इसके ऊपर से अपन क्या बोल सकते हैं, वी कैन सी दैट कि बाबा बोथ ऑफ देम हैड यूज दिस थ्योरी, दोनों ने ये थ्योरी यूज की है टू कोट मार्क्स, और इट एक्टेड एज अ गाइडिंग थ्रेड ऑफ ऑल देयर वर्क, और वो एक गाइडलाइंस था उनके काम के लिए. फॉर एंगल्स व्यू, सॉरी, इन एंगल्स व्यू द थ्योरी ऑफ हिस्टोरिकल मटेरियलिज्म टेक्स अ स्पेशल व्यू ऑफ हिस्ट्री. सी, इन एंगल्स व्यू क्या है, ये जो थ्योरी ऑफ मटेरियलिज्म है, हिस्टोरिकल मटेरियलिज्म, एक टेक्स अ स्पेशल व्यू ऑफ हिस्ट्री. इन दिस व्यू एंगल सीज द फाइनल कॉज एंड द स्पिरिट बिहाइंड हिस्टोरिकल इवेंट. सी, इन दिस व्यू क्या है, एंगल सीज द फाइनल कॉज एंड द स्पिरिट बिहाइंड हिस्टोरिकल इवेंट. बोथ कार्ल मार्क्स एंड फ्रेडरिच हैंगल स्ट्रेस द साइंटिफिक नेचर ऑफ देयर व्यूज ऑफ हिस्ट्री. सी, बोथ कार्ल मार्क्स एंड फ्रेडरिच हैंगल, दोनों ने दे हैव स्ट्रेस्ड ऑन द साइंटिफिक नेचर ऑफ देयर व्यूज ऑफ हिस्ट्री. इन द जर्मन आइडियोलॉजी मार्क्स एंड एंगल्स असर्टेड दैट their view of history are based on observation and an exact description of actual condition. See, as per the German ideology में क्या बोला है, Marx and Engels उन्होंने क्या किया, उनके जो view of history है, it is based on observation and an exact description of actual condition. Now, moving towards the next point, that is the historical stage of growth. Thus, according to historical materialism, five types of relation of production are identified in history: permitive communalism, slave, federal, capitalist, and socialist. See, अब यहाँ पे five stage की बात कर रहे हो. First one is the Permitive communalism is the first stage. It was characterized by a classes society wherein all factors of production was owned in common and people lived in group. See, permitive communalism kya hai, it is the first stage, and idhar kya hai, it is characterized by classes society, where यहाँ पे अलग अलग क्लासेस की सोसाइटी थी और सारा फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन वाज ओन्ड इन कॉमन एंड पीपल लिव्ड इन ग्रुप्स. सी, सब लोग क्या करते थे, फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन सबके पास रहते थे और पीपल दे यूज टू लिव इन ग्रुप्स. द एंशंट कम्युनल एंड स्टेट ओनरशिप विच प्रोसीडेड स्पेशली फ्रॉम द यूनियन ऑफ सेवरल ट्राइब्स इन टू अ सिटी बाय एग्रीमेंट और बाय कॉन्क्वेस्ट. सी, फिर जो एंशंट कम्युनलिज्म है एंड द स्टेट ओनरशिप, वो क्या है, विच प्रोसीडेड एस्पेशली फ्रॉम द यूनियन ऑफ सेवरल टाइप. अभी उनका यूनियन था, सेवरल अलग अलग टाइप्स का यूनियन था, अब क्या हो गए, अब वो सिटीज़ के उधर आ गए, एग्रीमेंट वगैरह आ गए और फिर सिटी में आके रहने लगे. दे स्टार्टेड कॉन्क्वेस्ट एंड ऑल.
During this stage, the concept of private property begin to develop. See, अब क्या हो गया? The concept of private property began to develop. With the development of private property, we find here for the first time the same condition which we shall find again, only a more extensive scale with modern private property. See, अब क्या हो गया? लोग अपने अपने private property करने लगे, right? अभी उसी अभी conditions कैसे हो गए? Again, बहुत ज़्यादा लोग property करने लग गए and people started turning to be modern here. On the one hand, the concentration of private property, on the other hand, coupled with this, the transformation of the plebeian small peasantry into a proletarian. See, एक तरफ क्या है यहाँ पे, दे आर कॉन्सेंट्रेटिंग ऑन द प्राइवेट प्रॉपर्टी, और एक तरफ क्या है यहाँ पे ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है. ये प्लेबियंस क्या है, ये स्मॉल पीजेंट्री ग्रुप था, इट इज स्लोली टर्निंग टूवर्ड्स द प्रोलेटेरिएट. नाउ मूविंग टूवर्ड्स द नेक्स्ट पॉइंट, दैट इज द स्लेवरी. ग्रेजुअली अ सोसाइटी हैविंग अ फ्यू मास्टर्स एंड मैनी स्लेव्स रिमेनिंग अंडर द कंट्रोल ऑफ मास्टर केम इन टू एग्जिस्टेंस. अब सोसाइटी कैसी हो गई यहाँ पे? अब सोसाइटी के पास क्या है, फ्यू मास्टर्स हो गए और वो मास्टर्स के नीचे के नीचे काम करने के लिए बहुत ज़्यादा हो गए लोग. विद द डेवलपमेंट ऑफ प्रोडक्टिव फोर्सेज फेडरलिज्म रिप्लेस्ड स्लेवरी. सी, विद द डेवलपमेंट, अब जैसे जैसे प्रोडक्टिव फोर्स बढ़ा तो क्या है फेडरलिज्म, क्या है इट रिप्लेस्ड बाय स्लेवरी. अब स्लेवरी बहुत ज़्यादा हो गई यहाँ पे. इन दिस स्टेज ऑल द वर्क इज डन बाय ह्यूमन लेबर, लाइक हंटिंग, प्रिपेरिंग शेल्टर, फाइंडिंग स्किन ऑफ एनिमल्स और बार्क ऑफ अ ट्री टू बी यूज्ड एज अ क्लॉथ. सी, अब इस स्टेज में क्या है, सारा काम कौन करने लगे, ह्यूमन लेबर स्टार्टेड डूइंग ऑल द वर्क. अब क्या क्या काम करते थे ह्यूमन लोग, हंटिंग करते थे, राइट, हंटिंग करते थे तभी तो कुछ खा पाते थे वो. प्रिपेरिंग शेल्टर्स, अब उनको रहने के लिए जगह भी चाहिए थी तो दे स्टार्टेड प्रिपेरिंग शेल्टर्स, फाइंडिंग स्किन ऑफ एनिमल्स और बार्क ऑफ अ ट्री सो दैट इट कैन बी यूज एज अ क्लॉथ. दिस मेड द ह्यूमन लेबर द मोस्ट इम्पॉर्टेंट रिसोर्सेज विच कैन अर्न इनकम. सी, अब ये ह्यूमन लेबर क्या हो गया, सबसे इम्पॉर्टेंट सोर्स हो गया. क्यों? क्योंकि आप इससे इनकम पा सकते हो, राइट. अभी ये लोग हंटिंग वगैरह करते हैं, इसमें एक्सपर्ट हो गए तो क्या है, जिन फैक्ट्री में हंटिंग से सारा काम चलता है, लाइक दे यूज एनिमल स्किन एंड ऑल, तो उनका ये ह्यूमन लेबर क्या है, एक इम्पॉर्टेंट सोर्स हो गया. दोज हु हैड मैक्सिमम स्लेवरीज वेर द मोस्ट पावरफुल इन द सोसाइटी. सी, जिसके पास सबसे ज़्यादा लोग रहते थे स्लेव्स के नाम पे, वो सबसे ज़्यादा पावरफुल इन द सोसाइटी. सी, आज भी आप बड़े बड़े घरों में जाओ, राइट, इफ़ यू मूव टू रियली हायर अपर क्लास, उनके घर पे आप देखो ना, जिसके घर में जितने ज़्यादा नौकर चाकर वो उतने पैसे वाला माना जाता है, राइट. कुछ लोगों के घर में तो 24 आवर्स महाराज रहता है खाना बनाने के लिए और उसके हाथ के नीचे असिस्टेंट रहती है कुछ घरों में तो. अपार्ट फ्रॉम दैट, कुछ घरों में हर काम के लिए मौसी रहती है. आई डोंट नो, घर वाले फिर सारा दिन क्या काम करते हैं, सारा दिन एक ही काम, बच्चों को खाना खिलाओ, बच्चों की पढ़ाई लो, घूमो फिरो, आराम से अपना जीवन बिताओ. इनफैक्ट हमारे, मैंने देखा कुछ लोगों के घर में तो दिवाली का काम भी सारा बाई करती है, मतलब ओनली घर में कबर्ड्स वगैरह रहती है जहाँ पे आप कपड़े वगैरह रखते हो ना, वो भी सारा दिवाली के वक्त मौसी ने ही आवरने का, दे विल जस्ट स्टैंड विद द मौसी, बस वो बैठेंगे और वो मौसी ने सारा करके वापस अच्छे से पोंछ के रखने का, मतलब वो सच में है ये, जितने ज़्यादा स्लेव्स रहेंगे उतने पावरफुल आप रहोगे इन द सोसाइटी. देन फेडरलिज्म, अंडर फेडरलिज्म देयर वर टू क्लासेस, नेमली फेडरल लॉर्ड्स एंड सर्फ. सी, फेडरलिज्म में क्या थे, अंडर फेडरलिज्म देयर वर टू क्लास, कौन सा थे, फेडरल लॉर्ड्स एंड सर्फ. ऑन अकाउंट ऑफ फ्रिक्शन बिटवीन दिस टू क्लासेस, नेमली फेडरल लॉर्ड्स लॉर्ड्स एंड सर्व्स, दिस सिस्टम कम्स टू एन एंड. सी, अभी बहुत ज़्यादा इन क्लास में फ्रिक्शंस हो गए, प्लस माइनस चलते चलते क्या हो गए, ये दोनों क्लास ख़त्म हो गए एक बार.
serves agitated and gets emancipated from federal lords. Ultimately, federalism gives way to capitalism. See, अभी ये serves agitated and get, अभी serves ने agitate वगैरह किया और वो क्या है, federal lords में आ गए. Federal lords, ultimately it got converted into capitalism. Merchants and enterprises became leader in the economic field. See, merchants and enterprises, what happened? They became leader in the economic field over here. Now, moving towards the next point, that is the capitalism. Industrial revolution and other place changes which took place at the same time gave a new phase. Time gave a new phase to the economic condition which was taking a definite shape at that time. See, industrial revolution and other changes जो हुए उस वक्त gave a new phase, एक नया phase आया and उसमें क्या है, एक economic system था उसको एक नया shape मिला, right? वक्त के साथ वो भी बदला. In this atmosphere, a new class of workers emerged against the class of capitalist. See, उस atmosphere में क्या हो गया, a new class of worker came up with the against the capitalist. The conflict interest of these two classes is important feature of capitalism. See, the conflicting interest of these two classes is important feature of capitalism. There has always been a clash of interest between these two classes. See, हमेशा क्या होता है यहाँ पे, there has always been a clash of interest between the two classes. This class conflicts, according to Marx, is the cause of the collapse of capitalism and the rise of socialism. See, ये जो class conflict चला, according to Marx क्या है, it was one of the causes for the collapse of capitalism and it gave rise to a socialism. Then moving towards the next point, socialism and capitalism. See, maturity of capitalism will create intense class conflict between florestan labor class and bourgeois capitalist class. See, अब क्या है, capitalism बहुत जल्दी बढ़ने लग गया तो क्या है, अभी conflict होने लग गए लेबर्स में और ये कैपिटलिस्ट क्लास के लोगों में. अल्टीमेटली लेबर विल यूनाइट टुगेदर एंड ओवर द स्टेट कंट्रोल बाय कैपिटलिस्ट क्लास थ्रू अ रिवॉल्यूशन. सी, अल्टीमेटली क्या हो गया, लेबर क्या हो गए, सारे एक साथ आ गए एंड दे कंट्रोल्ड बाय अ कैपिटलिस्ट क्लास थ्रू अ रिवॉल्यूशन. मार्केट मैकेनिज्म विल बी substituted by planning by the state. See, market mechanism क्या है, it will be substituted by planning by the state. Income of the individual will be decided by their needs and not by market mechanism. See, individual needs कैसे determine होगी, individual income of the individual will be decided by their needs. अभी इसको कितना इनकम देना चाहिए ये किस पे डिपेंड करेगा, आपकी कितनी ज़रूरत है उस पे, नॉट बाय मार्केट मैकेनिज्म. अल्टीमेटली सोशलिज्म विल लीड टू कम्युनलिज्म वेयर बाय स्टेट इटसेल्फ वेदर अवे एंड देयर विल बी नो शॉर्टेज ऑफ प्रोडक्शन. सी, अल्टीमेटली क्या है, दिस सोशलिज्म विल लीड टू कम्युनिज्म. बराबर है, ये जो सोशलिज्म है इससे क्या हो गया, कम्युनिज्म आएगा, जहाँ पे स्टेट इट्सेल्फ अब रहे ना रहे बट प्रोडक्शन का शॉर्टेज कभी भी नहीं होगा. यहाँ पे कैपिटलिज्म सोव्स द सीड ऑफ इट्स ओन डिस्ट्रक्शन. सी, कैपिटलिज्म ने क्या किया, अपना डिस्ट्रक्शन, अपना सर्वनाश खुद ने ही डिसाइड कर लिया. दस क्लास कॉन्फ्लिक्ट इज द मैकेनिज्म ऑफ सोशल चेंज. दस क्या है, ये जो क्लास कॉन्फ्लिक्ट है, इट वॉज वन ऑफ द मैकेनिज्म ऑफ सोशल चेंज. अंडर द न्यू सोशल ऑर्डर सोशलिज्म इकोनॉमिक कंडीशन ऑफ द वर्किंग क्लास इज इम्प्रूव अकॉर्डिंग टू मार्क्सियन थियरी ऑफ डेवलपमेंट. कम्युनिज्म एमर्ज एज द लास्ट स्टेज ऑफ सोशलिज्म अंडर कम्युनिज्म. सी, अंडर द न्यू सोशल ऑर्डर, अभी न्यू सोशल ऑर्डर को ध्यान में रखें तो सोशलिज्म इकोनॉमिक कंडीशन ऑफ द वर्किंग क्लासेस इम्प्रूव. यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे सोशलिज्म में ये जो कंडीशंस है ऑफ द वर्किंग क्लास
it started improving according to Marxian theory of development communism, or it was the and it emerged as the last stage of socialism. See, under communism क्या हुआ? Poverty is rooted out. जब communism था तो क्या है? Poverty पूरी तरह से चली गई थी. Like class conflict is absent. Class conflict भी नहीं होते थे. Every individual contributes to national income. See, हर individual क्या करता था? Everyone used to contribute for the national income according to his ability and receive according to his ability and receive according to his need. आपको पैसे कैसे मिलते थे? आपकी ability कितनी है और आपके खर्चे कितने हैं, right? उस हिसाब से आपको income मिलता था. Above all the state withers away. See, इसके आपके ऊपर क्या है? According to Marxian theory of economic development, any social system based on class conflict cannot be a permanent system. See, according to Marxian theory of economic development, क्या कोई भी social system क्या है? Class conflict पे cannot be permanent. कुछ भी permanent नहीं है यहाँ पे. So, capitalism is to be considered as a transition state in the evolution of society. So, capitalism क्या है? Capitalism is to be considered as a transition state in the evolution of society. The capitalist controls the means of production and the workers depend on the capitalist for work. See, ये जो capitalist क्या करता है? It controls the means of production. और workers क्या है? Workers depends upon the capitalist for work. The main aim of the capitalist for work, the main aim for the capitalist is to maximize their profit. See, अभी capitalist का main aim क्या है? काम करने का. और दूसरा aim क्या है? ज़्यादा से ज़्यादा profit माने का, right? जितना ज़्यादा profit उतना ज़्यादा उनको खुशी होती है यहाँ पे. This they do by exploiting of labor, pay low wages, long hours of work and employment of women and children are some of the way by which a capitalist exploit workers. See, अब ये capitalist exploit workers कैसे करते हैं? अब कैसे वो ज़्यादा से ज़्यादा कमा सकते हैं? By exploiting the workers, right? अब workers को exploit कैसे करते हैं? उनको एकदम low wages देने का, right? Low wages देने का क्या है? उनके working hours ज़्यादा रखने के. Then उस वक्त women को employment नहीं दिया जाता था, right? But अभी यहाँ पे women को भी employment देते हैं और उनको बच्चों को भी देते हैं ताकि वो कम पैसे दे के ज़्यादा से ज़्यादा काम करवा सकें. As exploitation increases, condition becomes ripe to overthrow of capitalism by a united proletariat. जब बहुत ज़्यादा exploitation होने लगेगा तो क्या है? सारे workers एक साथ आएंगे और वो protest करेंगे. This increase interlocks between capitalists and workers create condition for the destruction of capitalism, the emergence of socialism. See, अब यहाँ पे क्या है? Workers ज़्यादा से ज़्यादा गुस्सा होते हैं, हाँ, और फिर सारे वर्कर्स क्या है? दे कम टुगेदर एंड दे एंड अप द डिस्ट्रक्शन ऑफ कैपिटलिज्म एंड इट गिव्स राइज टू अ सोशलिज्म. हियर लाइज द इम्पोर्टेंस ऑफ क्लास कॉन्फ्लिक्ट इन द मार्क्सियन डेवलपमेंट मॉडल. सी, यहाँ पे क्या है? हियर लाइज द इम्पोर्टेंस ऑफ क्लास कॉन्फ्लिक्ट इन द मार्क्सियन डेवलपमेंट मॉडल. विल वाइंड अप अवर लेक्चर हियर. इन नेक्स्ट लेक्चर we'll start with the principles of historical materialism. Meanwhile, read the topic well. If you have any doubt, you can mail me on my mail ID. My mail ID is rasika.pagaria@arahamedu.in.